तो गाइस एज गॉड 05 यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और ये बनाया हूँ एक देसी स्केटिंग बोर्ड। जी हाँ, ये अभी डेमो करके दिखाएंगे कैसा वर्क करेगा। और ये हमारा एक छोटा सब्सक्राइबर के लिए है, उसने इंस्टाग्राम में देखा था, उसको ख़रीदने का यानी घर में ख़रीदने के लिए बोला, तो लेकिन ख़रीद के नहीं दिया, तो मेरे पास आके बोला, मैं बोला बिल्कुल बना देंगे। अभी इस पर कवर लगाने का काम बाकी है। जब तक हम कवर लगा रहे हैं तब तक आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइबर जो चला रहा है, अभी पास में से दिखाते हैं। तो गाइस